आज हम बात करेंगे छींक आने के बारे में। कारण व लक्षण। सर्दी लग जाने पर छींकें आना स्वाभाविक है। कई बार नाक में धूल के कण चले जाने पर भी छींकें आ जाती हैं। छींकें रोकनी नहीं चाहिए, यह हानिकारक होता है। उपचार। एक नींबू को मोटे कपड़े में लपेटकर ऊपर से मिट्टी का लेप कर दें और इसे मंद आंच में अच्छी तरह सेकें। गरम गरम ही चूस लें, छींकें आना बंद हो जाएंगी। एक गिलास गुनगुने पानी में नींबू का रस व शहद मिलाकर पीने से छींकें आना बंद हो जाती हैं। पके हुए सेब का रस पीने से छींकों में राहत मिलती है। छींकें ज़्यादा आ रही हों तो 200 ग्राम अंगूर खाएं, राहत मिलेगी। गाजर का रस पीने से छींकें आना बंद हो जाती हैं। अदरक चूसने से गले की खराश व छींकें आना दूर हो जाता है।